दर्शी मैं बाइट कर रहे हैं, रहने दे फोन कट। बैठ जाओ भाजी, भाजी बैठ जाओ भाई, बैठो नीचे। Thank you.
मेरा पुत जीत हो गया है, पुत मेरा अमर हो गया वा। मैं नहीं रोना, वापिस आऊंगा। बच्चे मापिया का सहारा होंगे, बच्चा मेरा सहारा कट गया, सारा बुढ़िया मापिया का। मेरे पोतरी चिर गए ना यार, पत्रकार नू वीडियो पानी बही
अपनी मां दे नाल गलबात करदियां शहीद दे पुत्तर दे बोल हर एक शहीद जैमल सिंह दे पुत्तर नूं शहीद जैमल सिंह अमर रहे शहीद जैलम सिंह अमर रहे मुर्दाबाद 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 अमर रहे शहीद जैमल सिंह अमर रहे शहीद जैलम सिंह अमर रहे मुर्दाबाद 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 फोन डाउन कर लो अपने अमर रहे जय जय हाँ मैं मैक पीछे करी जय
शहीद जैमल सिंह दे पुत्र नूं लाइट ला दी दूरदर्शन जी अमर है ये
बेटा नेड़े खड़ जाओ शहीद हो चुके हैं, उन्होंने डेड बॉडी आ चुकी है। तो साड़ा कैमरामैन होने सारे शॉट दिखाएगा जी। जो अंतिम दर्शन उन्हें हो रहे हैं, वारी वारी एक करके अंतिम दर्शन उन्होंने कर रहे हैं, परिवार वाले सारे नाल। साढ़े इत सरदार कुलबीर सिंह जी का भी MLA पहुँचे आ, सरदार काका सिंह लोड MLA साहब इतने पहुँचे ने, जो कि तुहानू असी दिखा रहे हैं। जो कि उन्होंने अंतिम दर्शन चल रहे हैं, तुहानू अंतिम दर्शन तुहानू दिखा रहे हैं जी, अंतिम दर्शन चल रहे हैं। जो कि वेखो किन्ना दर्दनाक घटना हो रही, घटना वापरी है ना, तुहाडे बारे वेखो किन्नी उन्होंने उत्थे वो करदी कुछ करदी, उन्होंने घर की किन्ना प्रलाप कर रही, जो कि उन्होंने आंसू बंद नहीं हो रहे। चल कर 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 कोल कर। ये सरदार जमन सिंह जी घर दे ने, इन्होंने बिल्कुल आंसू नहीं बंद रहे, छोटा जिहा बच्चा 5 साल दा दा, देखो इन्हों का की हाल हो रहा है, तुहानू असीं छड दिखा रहे हैं सारे। पाकिस्तान मुर्दाबाद, पाकिस्तान मुर्दाबाद, पाकिस्तान मुर्दाबाद, इमरान खान मुर्दाबाद, इमरान खान मुर्दाबाद, पाकिस्तान मुर्दाबाद, इमरान खान मुर्दाबाद, जयमल सिंह अमर रहे, जयमल सिंह अमर रहे, जयमल सिंह अमर रहे, जयमल सिंह अमर रहे, पाकिस्तान मुर्दाबाद, पाकिस्तान मुर्दाबाद, जयमल सिंह अमर रहे, इमरान सिंह मुर्दाबाद, इमरान सिंह मुर्दाबाद, इमरान खान मुर्दाबाद, इमरान खान मुर्दाबाद, जयमल सिंह अमर रहे, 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 पाकिस्तान मुर्दाबाद, पाकिस्तान मुर्दाबाद, इमरान खान अमर रहे, इमरान खान मुर्दाबाद, जयमल सिंह अमर रहे, जयमल सिंह अमर रहे, जयमल सिंह अमर रहे।
ਅਮਰ ਰਹੇ ਜੈਮਲ ਸਿੰਘ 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 ਅਮਰ ਰਹੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੁਰਦਾਬਾਦ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੁਰਦਾਬਾਦ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਮੁਰਦਾਬਾਦ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਮੁਰਦਾਬਾਦ ਜੈਮਲ ਸਿੰਘ ਅਮਰ ਰਹੇ ਜੈਮਲ ਸਿੰਘ ਅਮਰ ਰਹੇ ਜੈਮਲ ਸਿੰਘ ਅਮਰ ਰਹੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਜੈਮਲ ਸਿੰਘ ਅਮਰ ਰਹੇ ਜੈਮਲ ਸਿੰਘ ਅਮਰ ਰਹੇ ਜੈਮਲ ਸਿੰਘ ਅਮਰ ਰਹੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੁਰਦਾਬਾਦ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੁਰਦਾਬਾਦ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਮੁਰਦਾਬਾਦ ਅੱਤਵਾਦ ਮੁਰਦਾਬਾਦ ਅੱਤਵਾਦ ਮੁਰਦਾਬਾਦ ਜੈਮਲ ਸਿੰਘ ਅਮਰ ਰਹੇ ਜੈਮਲ ਸਿੰਘ ਅਮਰ ਰਹੇ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਮੁਰਦਾਬਾਦ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੁਰਦਾਬਾਦ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੁਰਦਾਬਾਦ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਮੁਰਦਾਬਾਦ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਮੁਰਦਾਬਾਦ ਜੈਮਲ ਸਿੰਘ ਅਮਰ ਰਹੇ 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 ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੁਰਦਾਬਾਦ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੁਰਦਾਬਾਦ ਨਸੀਬ ਸਿੰਘ ਜੀ ਜੈਮਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕੀ ਲੱਗਦੇ ਤੁਹਾਡੇ? ਮੇਰਾ ਬ੍ਰਦਰ ਸੀਗਾ, ਮੇਰੇ ਪਿਓ ਅਸਮਾਨ ਸੀਗਾ ਜੀ। ਕਿਵੇਂ ਬਚਪਨ ਬੀਤਿਆ? ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਸੁਭਾਅ ਸੀ, ਕੀ ਸੀਗਾ? ਤੁਹਾਡਾ ਸੁਭਾਅ ਚੰਗਾ ਸੀਗਾ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਬੜਾ ਛੋਟਾ ਸੀ, ਉਹ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ, ਵੱਡਾ ਸੀ ਉਹ ਪੜ ਗਿਆ ਸੀਗਾ। ਪਰ ਬੜਾ ਉਹਨੇ ਮੇਰੇ ਲਈ ਕੀਤਾ, ਪੜ੍ਹਾਈ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ, ਮੈਂ ਘਰੋਂ ਤੇਰੇ ਫੀਤੀਆਂ ਲਵਾ ਕੇ ਲਿਜਾਣੀਆਂ, ਉਹ ਕਰਨਾ ਆਹ ਕਰਨਾ, ਪਰ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਸੀਗਾ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਨੂੰ ਉਹਨੇ ਬਾਹਰ ਭੇਜ ਦਿੱਤਾ। ਅਸੀਂ ਖੇਡਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਇੱਥੇ ਹਰ ਰੋਜ਼। ਹੁਣ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਉਹਨੇ ਆਉਣਾ, ਛੱਡ ਕੇ ਆਉਣਾ ਸਾਈਕਲ 'ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣਾ ਉਹਨੂੰ। ਪਰ ਜਿੰਨੀ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਆਉਂਦਿਆਂ ਨੂੰ ਰਸਤੇ ਖੜੋਤਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਜਾਂ ਪਹਿਲਾ ਦਿਨ ਆ ਮੈਂ ਜਿੱਦਣ ਆਇਆ ਵਾਂ, ਮੇਰੇ ਰਸਤੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਲਾਸਟ ਟਾਈਮ ਕਦੋਂ ਗੱਲ ਹੋਈ ਸੀਗੀ ਜੈਮਲ ਸਿੰਘ ਨਾਲ? ਦੇ ਲੜਕੇ ਦਾ ਬਰਥਡੇ ਸੀਗਾ, ਉਸ ਟਾਈਮ ਮੇਰੀ ਲਾਸਟ ਗੱਲ ਹੋਈ ਸੀਗੀ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 'ਚ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਸਾਡੀ ਅਣਬਣ ਜੀ ਹੋ ਗਈ, ਮੈਂ ਵੀ ਅੜਿਆ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਫੋਨ ਕਰਨਾ, ਉਹ ਵੀ ਅੜਿਆ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਫੋਨ ਕਰਨਾ। ਪਰ ਆਸੇ ਪਾਸੇ ਫੋਨ ਲਾ ਕੇ ਪੁੱਛਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀਗਾ ਕਿੱਦਾਂ ਕਿਵੇਂ। ਪਰ ਪਰਸੋਂ ਰਾਤ ਫੋਨ ਲਾ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਫੋਨ ਲਾ ਕੇ ਇਹਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਵਾਂ ਕੀ ਗੱਲ ਆ, ਕਾਹਦੀ ਨਾਰਾਜ਼ਗੀ ਆ, ਕੀ ਆ। ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਲਾਸਟ ਸੀਗੀ 5 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ, ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਨਾਤਾ ਤੋੜ ਚੁੱਕਿਆ ਸੀਗਾ ਜਿਵੇਂ ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਸੀਗਾ। ਕੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਘਿਨੌਣੀ ਹਰਕਤ ਕੀਤੀ ਗਈ ਆ, ਕੀ ਜਵਾਬ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ? ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤਾਂ ਹਰ ਵਾਰੀ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਪਰ ਆਪਣੀ ਗੌਰਮੈਂਟ ਕੀ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ? ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। 2500 ਜਵਾਨਾਂ ਦਾ ਕਾਫਲਾ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣ ਰਹੇ, ਤੁਸੀਂ ਸੁੰਨੇ ਰੋਡ 'ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ, ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੀ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਨਹੀਂ, ਤੁਹਾਡਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਕੰਮ ਸੋ ਕੰਮ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੀ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਦੇਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ। ਉਹ ਏਰੀਆ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ, ਰੋਡ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ, ਕੰਮ ਸੋ ਕੰਮ ਕੋਈ ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਗੱਡੀ ਆ, ਕੁਛ ਆ, ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਸੁੰਨੀਆਂ ਬੱਸਾਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣ ਦਾ, ਇਹ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਬੈਠੇ, ਅਗਲੀ ਗੱਡੀ ਆਈ ਆ ਮਾਰ ਕੇ ਉਹ ਗਈ। ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ 1 ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਮਤਲਬ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਉੱਥੇ ਲੈ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਜਿਹਨੇ ਵੀ ਕੱਲ੍ਹ ਆਤਮਘਾਤੀ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ ਉੱਥੇ, ਅਤੇ ਕਿਹਦੀ ਨਾਕਾਮਯਾਬੀ ਸਮਝਦੇ ਤੁਸੀਂ ਸਰਕਾਰ ਦੀ? ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਮੈਂ ਫਿਰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ 28 ਫਰਵਰੀ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਚੁੱਕਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਇੱਥੇ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਹੋਣਾ ਵਾ। ਪਰ ਇਹਨਾਂ 28 ਫਰਵਰੀ ਨੂੰ 8 ਫਰਵਰੀ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ 14 ਫਰਵਰੀ ਨੂੰ ਕਾਂਡ ਹੁੰਦਿਆ ਵਾ, ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਗੌਰਮੈਂਟ ਸਰਕਾਰ ਕਿੱਥੇ ਸੁੱਤੀ ਹੋਈ ਆ। ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਕੱਲ੍ਹ 12 ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ ਅਤੇ 1 ਸਰਕਾਰੀ ਨੌਕਰੀ ਦਾ ਦਿੱਤਾ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ ਆ ਪੰਜਾਬ ਦੇ 4 ਸਪੂਤ ਜਿਹੜੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਸੰਤੁਸ਼ਟ ਹੋ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਇਸ ਕਦਮ? ਆਪਾਂ ਸੰਤੁਸ਼ਟ ਕੀ ਆ, ਜਿਹੜਾ ਚਲਾ ਗਿਆ ਉਹਨੇ ਆਉਣਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਪਰ ਆਪਾਂ ਮੰਨਦੇ ਹਾਂ ਹੁਣ ਉਹਦਾ ਬੱਚਾ ਵਾ, ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੱਢਣੀ ਆ, ਉਹਦੀ ਵਾਈਫ ਨੇ ਕੱਢਣੀ ਆ, ਸਮਝੋ ਬਾਹਰ ਆ, ਕਿਵੇਂ ਕੱਢਣਗੇ ਆਈ ਡੋਨੋ। ਲਾ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਬੋਲਦਾ। ਹਾਂਜੀ, ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਜੀ? ਗੁਰਚਰਨ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਮੇਰੇ ਮਾਮੇ ਦਾ ਲੜਕਾ ਸਾ। ਜੋ ਜੰਮੂ 'ਚ ਹਮਲਾ ਹੋਇਆ ਆਤੰਕੀਆਂ ਦੇ, ਜੋ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਜੋ ਖਬਰ ਸੁਣੀ ਸਾਡਾ, ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਮਨ ਬੁੱਝ ਗਿਆ ਸਾ। ਫੋਨ ਲਗਾ ਤੇਰੇ ਫੋਨ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਉਸਕਾ, ਸਰਵਰ ਫੋਨ ਲਗਾ ਜੀ ਉਸਕਾ। ਤੁਹਾਡੀ ਪਹਿਲਾਂ ਕਦੋਂ ਗੱਲ ਹੋਈ? ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਪਰਸੋਂ ਬਾਅਦ ਹੋਈ ਜੀ, 13 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਸ਼ਾਮ ਕੋ। ਕੀ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਜਦੋਂ, ਕੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਸੀਗੀ ਜੀ, ਕਿੱਥੇ ਸੀ ਉਸ ਟਾਈਮ? ਉਦੋਂ ਤਾਂ ਬੈਠੇ ਹੀ, ਕਹਿੰਦਾ ਰਸਤਾ ਬੰਦ ਹੈ, ਬੈਠੇ ਹਾਂ। ਇਹ ਕੱਲ੍ਹ ਕੋਈ ਕੋਈ ਬਾਤ ਹੋਇਆ ਜੀ। ਕਿੰਨਾ ਚਿਰ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੌਕਰੀ ਦੇ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤੇ ਸੀ? 94 ਭਰਤੀ ਹੋਇਆ ਜੀ। ਕੀ ਕਿੰਨੇ ਬੱਚੇ ਆ ਜੀ ਪਿੱਛੇ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਵਿੱਚ, ਕੌਣ ਕੌਣ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ? ਉਸਕਾ ਇੱਕੋ ਲੜਕਾ ਥਾ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਦੇਰ ਮੇਂ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਲੜਕਾ ਜੀ, ਕੀ ਹੈ ਲੜਕਾ, ਉਸਕਾ ਭਾਈ ਹੈ, ਮੰਮੀ ਡੈਡੀ ਹੈ। ਕਸ਼ਮੀਰ 'ਚ ਲਗਾਤਾਰ ਅੱਤਵਾਦੀ ਹਮਲੇ ਹੋ ਰਹੇ ਆ ਸਰ, ਉਸਕਾ ਜਵਾਬ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਏ ਜ਼ਰੂਰ। ਪਾਵਾਂਗੇ ਪੁੱਤਰ, ਕਿੰਨੇ ਮਰ ਗਏ ਨੇ, ਵੇਖੋ, ਸਰਕਾਰ ਕੋ ਬਦਲਾ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਏ ਉਸਕਾ। ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਤੋਂ ਕੀ ਮੰਗ ਕਰਦੇ, ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ ਕੀ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਹੋ? ਸਰਕਾਰ ਕੋ ਉਸੇ ਬਦਲਾ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਉਸਕਾ।
नौजवान का कितना मामा के पुत शहीद हो गए हैं, उसका जवाब लेना चाहिए। 40 मरे 200 उसका मारे जवाब देवे फिर पता लगता सरकार को। ये साड़िया सरकार की कमजोरी है जी। हाँ जी अंकल, की नाम है तुम्हारा? जसवंत सिंह जी। कल एक आतंकवादी हमला होया जी कश्मीर के, जिस विच जैमल सिंह जी शहीद होए। की कहना चाहोगे, कदों खबर का पता लगा? ये 6:30 बजे तुम्हें फोन करते नहीं मिलता पाया, फिर अपना भरेम भाई एक उधर जम्मू से लागे रहता है, उन्हें प्रचार करके उन्हें फिर दिता, फिर मैंने फोन किया। मैं चंडीगढ़ था लास्ट टाइम, कदों गल हुई थी जैमल सिंह? आखिरी मेरी गल कदों हुई जैमल सिंह के? किन्ने की परिवार के किन्ने मैंबर है जी उन्होंने? एक बच्चा है। किन्ने साल है जी? 7 साल तक। लगातार जो अतवादी हमले हो रहे हैं कश्मीर से, जिन्हों के कई जवान जई जवान शहीद होए हैं, 42 जवान शहीद दसे जा रहे हैं, तुसी सरकार तो की मांग करते हो? सरकार बदल लेना चाहिए, जो हक गरीब परिवार चाहिए। बेटे लास्ट टाइम तो कदों देखे? आखिरी बार कदों मिले सी तुहानू? वो कोई निजी काम तो नहीं जा रहे थे, जदों साडे जवान जिहड़े ने अपने सुख सहूलत छड्ड के उत्थे साडी राखी करन लई उत्थे बैठे ने, -50 डिग्री टैंपरेचर च सर्दियों च और +50 डिग्री टैंपरेचर च जैसलमेर के टिब्बियां च जदों बह के साडी राखी करते हैं, तो असी अपन सुख सहूलत अपन दोस्तियां क्यों नहीं छड्ड सकते? जो देश अगे है तो जो देश का सवाल हो तो सारिया चीज़ा सैकेंडरी, देश के दोस्ती चो सिद्धू साहब एक चुनना। 12 लाख कैप्टन सरकार जो चाहिए जो उन्होंने लेनिया चाहिए। मैं यही तो कहना कि वो कौन होंगे ने अज बयान दे रहे हैं योजे मौके संकट के मौके पर? पहला भी वो किसी होर कांग्रेस पार्टी भी रहे हैं, उदो सरकार भी रही उन्हों दियाँ, उदो क्यों नहीं उन्होंने मांग की है जी? सो योजे इस मौके पर योजे जी घटिया राजनीति करना ज किसी निजी ज कोई इस तरह के कोई अपने फायदों लिए कोई इस तरह के बयानबाजी करना बहुत ही शर्मनाक है। मैं कहना कि सुखपाल खहरा नवजोत सिद्धू माफ़ी मंगनी चाहिए है, फौज तो भी देश तो भी, और इस मामले जोड़े लोग ने कदे भी उन्होंने साथ नहीं दे इस मामले। झूठे मुकाबले करते एक बयान बहुत ही शर्मनाक है, जे इस तरह का बयानबाजी जी साडे चुने हुए प्रतिनिधि कर रहे हैं तो बहुत ही शर्मनाक है। देखो इस संकट के मौके पर पूरा देश इकट्ठा है, पूरा देश फौज का हौसला बढ़ाने लिए असं इकट्ठे खड़े हैं, असी सारे अपने पोलीटल मतभेद भुला के उन्होंने नाल हाँ सरकार के नाल हाँ, पर यहोजे मौके पर कुछ योजे बंदे जे बयान दे रहे हैं सरकार सरकार का फौज का हौसला डेगण लिए उन्होंने नुक्स कड़ रहे हैं, कि हालातों चो लड़ रहे हैं, शायद वो आके इतने उन्हों की माँ का दुख नहीं देख सकते, उन्होंने पत्नी जी है जिदा सुहाग उजड़ गया, पहाड़ जी की जिंदगी पई है, 5 साल का बच्चा है, वो उन्होंने दर्द बंडाने की बजाय वो उन्होंने नुक्स कड़ रहे हैं, शर्मनाक है। इस घिनौनी और इस शर्मनाक बयानबाजी लिए उन्होंने माफ़ी मंगनी चाहिए। देखो आप मीडिया से नहीं फैसला कर सकते, ये फैसला करना फौजा का काम है, फौजा फ्री ने फैसला लैन लिए और असी तो उन्होंने नाल खड़ांगे, और इस तो पहला भी जदों भी भारत से कोई इस तरह की कोई संकट की घड़ी आई है साड़िया फौजा ने बड़े दलेरी नाल उन्हों का मुकाबला किया। देखो ये सरकार ने फैसला करना, इस तरह कह चुके हैं कि असं विरोधी धिर होने के नाते सरकार को सहयोग देवे, सरकार फौज ने कि फैसले कदों लेने ने, कदों उन्होंने यहोजियां घटनावां का बंद होनिया चाहिए हूँ, ये और यहोजा सबक सिखाना चाहिए दुश्मन को कि जिहड़ा वो कई पीढ़ियां तक याद रखा। मान साहब एक सुखपाल खहरा ने यह भी बयान दिता है कि मेजर गोगोई ने जो कश्मीरी बन के जीप के घुमाया भी गलत है। देखो इस तरह के बयान इस वक्त फौजा च नुक्स कढ़ने वाले कौन होंगे ने कि दुनिया तो उही सच्चे रह गए? बस पूरा मुल्क जिहड़ा पूरा देश जात पात धर्म तो उपर उठ के फौज का हौसला बढ़ाने लग्या होया वो इस तरह के बयान दे रहे हैं, ये तो शर्मनाक है। जे मेरी पार्टी भी होंगे मैं तो भी उन्होंने इस गल की आलोचना करनी सी, और ईवन नवजोत सिंह सिद्धू का बयान भी मैनू जिहड़ा वो भी दुखदायक लग्या, वो कह रहे हैं कि कुछ बंदियां दी गलती नूं आपां किसी देश ते नहीं ला सकते, ये बयान पाकिस्तान नूं देना चाहिए सी, पाकिस्तान तो पहला वो बयान दे रहे हैं। तुहाडी दोस्ती है इमरान खान नाल जी सदके है,
पर जो देश एक पासे हो जाए दोस्ती एक पासे हो जाए तो तुहानू एक चीज़ चुननी पवेगी जां दोस्ती चुन लो जां देश चुन लो। वैसे जो देश भगत बंदे ने वह एहो जे मौके ते देश चुनते हैं। जैमल सिंह भी अपने परिवारों रिश्तेदारों अपने बच्चों को छड़ के उत्थे साड़ी जिहड़ी राखी लई बंदूक लेके जा रहे थे ना वो कोई निजी काम तो नहीं जा रहे थे। जदों साडे जवान जिहड़े ने अपने सुख सहूलत छड़ के उत्थे साड़ी राखी करन लई उत्थे बैठे ने माइनस 50 डिग्री टैंपरेचर च सर्दियों और मै प्लस 50 डिग्री टैंपरेचर जैसलमेर के टिब्बियां जो बह के साड़ी राखी करते हैं तो असी अपन सुख सहूलत अपन दोस्तियाँ क्यों नहीं छड़ सकते। जो देश अगे है तो जो देश का सवाल होवे उदों सारिया चीज़ा सैकेंडरी देश ते दोस्ती चो सिद्धू साहब नूं इक चुनना कैप्टन सरकार जो चाहिए जो उन्होंने मैं यही तो कहना कि वह कौन होंगे ने अज वो बयान दे रहे हैं यहोजे मौके से संकट के मौके पर देखो जी बड़ी दुखदायक घटना हुई है और जिहड़े देश के दुश्मन ने उन्होंने साढ़े 42 जांबाज जवानों की जान ली है। साढ़े जांबाज CRPF के जिहड़े नौ जवान सीगे वो जा रहे थे जदों अटैक होया आत्मघाती हमला तो काफ़ी समय तो यह चल रहा और लगातार बढ़ रहा है ते असी इस संकट के मौके पर सरकार दे नाल विरोधी पार्टियां जिहड़ियां ने वो सारियां एक मत दे नाल सरकार दे नाल जो भी सरकार फैसला करूगी असी उन्हां दा साथ देवांगे सहयोग देवांगे ते इहो जे मौके पर असी सारे अपने पोलीटिकल डिफरेंसिज विचारक मतभेद ज जिहड़े साडे शिकवे शिकायतां वो सारियां असी सैकेंडरी एक पासे रख के देश दे नाल खड़े सरकार नाल खड़े और मैनू उम्मीद है कि साडी जिहड़ी फौज है असी माण करते हैं उस फौज से दुनिया दिया मनिया परमनिया फौजा के पिछों साड़ी फौज एक है। लेटेस्ट इक्यूपमेंट ने सारिया टेक्नोलॉजी उन्होंने कोले ने वो इस जवाब जिहड़ा वो इस तरह का देगी कि दुश्मन जिहड़े ने वो याद रखणगे उन्होंने कई पीढ़ियां याद रखणगियां दोबारा इस तरह की हिम्मत करन दी उन्हां दे सुपने दे विच भी यह जी गल नहीं आऊगी। मान साहब परिवार वालों का गिला रहता है कि हर बार शहीद होते हैं जवान और ऐसे दो चार दिन बातें होती हैं फिर खत्म हो जाता काम। बिल्कुल वो सही कह रहे हैं परिवार वाले ऐसा पहले हुआ है असल में तो मैं ये मांग करूँगा कि 12 लाख की पंजाब सरकार ने जो अनुदान की घोषणा की है 12 लाख आज की महंगाई के ज़माने में कुछ भी नहीं हालांकि जान की कीमत तो करोड़ों भी में भी नहीं हो सकती लेकिन कम से कम परिवार का जो आर्थिक मदद अगर करनी है उसका गुजारा चलाने के लिए तो करोड़ करोड़ रुपए तो कम से कम चाहिए चारों तो ऐसे हम लोग ऐसे मेरे मुझे कंप्लीट करने दो। तो दिल्ली की गवर्नमेंट जो है 1 करोड़ रुपया दे रही है दिया है चाहे दिल्ली का वो पुलिस का कोई मुलाजिम है सिपाही है या कोई फौज में दिल्ली का कोई नागरिक है। महाराष्ट्र ने भी दिया यूपी ने 25-25 लाख दिया जी। तो हालांकि मैं एक बार फिर कहता हूं कि पैसे से उनकी शहीदी का कोई मोल नहीं डाला जा सकता लेकिन परिवार को बाद में दिक्कतों का सामना ना करना पड़े रोज़ी रोटी का बच्चों की परवरिश का कोई दिक्कत ना आए इसके लिए सरकारों को ये अनाउंसमेंट करनी चाहिए और हम लोग भी इनका साथ देंगे। आज से ये जैमल सिंह जो है सिर्फ एक परिवार का नहीं पूरे देश का बेटा है पूरे देश का शहीद है तो आपकी तरफ से कुछ में से क्योंकि हमारे फरीदकोट के MP जो हैं उनके पास फंड्स हैं तो मैंने परिवार वालों को बोला है कि पंचायत के साथ आप बातचीत करके हमें बता दीजिए उनकी जैमल सिंह की याद में कोई लाइब्रेरी कोई स्कूल की बिल्डिंग कोई गेट उनकी याद में जो आने वाली जो हमारी जनरेशन है उनको उनका नाम भी याद रख सकें और उनके कदम चिन्हों पर पद चिन्हों पर चलने का प्रेरणा मिले। खेड़ा वालों अच्छे सोशल मीडिया से एक पोस्ट की गई है कि फौजी जोड़े आते औरतों का बलात्कार करते हैं तो झूठे मुकाबले करते एक बयान बहुत ही शर्मनाक है जे इस तरह का बयानबाजी जी साडे चुने हुए प्रतिनिधि कर रहे हैं तो बहुत ही शर्मनाक है। देखो इस संकट के मौके पर पूरा देश इकट्ठा है पूरा देश फौज का हौसला बढ़ाने लिए असं इकट्ठे खड़े हाँ असी सारे अपने पोलीटल मतभेद भुला के उन्होंने नाल हाँ सरकार के नाल हाँ पर यहोजे मौके पर कुछ यहोजे बंदे जे बयान दे रहे हैं सरकार का फौज का हौसला डेगन उन्होंने नुक्स कड़ रहे हैं कि हालात वो लड़ रहे हैं शायद वो आके इतने उन्होंने माँ का दुख नहीं देख सकते उन्होंने पत्नी जी है जिदा सुहाग उजड़ गया पहाड़ जी की जिंदगी पई है 5 साल का बच्चा है उन्होंने दर्द बंडाने की बजाय वो उन्होंने नुक्स कड़ रहे हैं शर्मनाक है। इस
इस घनौनी और इस शर्मनाक बयानबाजी लिए उन्होंने माफ़ी मंगनी चाहिए। मान साहब सुखपाल खैर जनता कहती है हुण आर पार की लड़ाई होनी चाहिए। देखो रोज रोज नहीं जवान मरवाए जाते। ये तो देखो आप मीडिया से नहीं फैसला कर सकते, ये फैसला करना फौजा का काम है। फौजा फ्री ने फैसला लैन लिये और असी तो उन्होंने नाल खड़ांगे। और इस तो पहला भी जदों जदों भी भारत से कोई इस तरह की कोई संकट की घड़ी आई है साड़िया फौजा ने बड़े दलेरी नाल उन्हों का मुकाबला किया। विरोधी धिर होने के नाते सरकार नूं सहयोग देवांगे। सरकार फौज ने कहड़े फैसले कदों लेने ने, कदों उन्हां दे इहो जिहियां घटनावां दा बंद होनिया चाहिए हुण इह, और इहो जिहा सबक सिखाउणा चाहिए दुश्मन नूं कि जिहड़ा ओह कई पीढ़ियां तक याद रखण। मान साहब एक सुखपाल खैरा ने यह भी बयान दिता कि मेजर गोगोई ने जो कश्मीरी नूं बन के जीप दे विच घुमाया सी वह भी गलत सीगा। देखो इस तरह के बयान इस वक्त फौजां च नुक्स कढ़ण वाले ओह कौन होंदे ने कि दुनिया ते ओही सच्चे रह गए। बस पूरा मुल्क जिहड़ा पूरा देश जात पात धर्म तो उपर उठ के फौज का हौसला बधाउण लग्गिया होया वो इस तरह के बयान दे रहे हैं, ये तो शर्मनाक है। जे मेरी पार्टी च भी होंदे मैं तां भी उन्हां दी इस गल की आलोचना करनी सी। और ईवन नवजोत सिंह सिद्धू का बयान भी मैनू जिहड़ा वो भी दुखदायक लग्गिया। वो कह रहे हैं कि कुछ बंदियां दी गलती नूं आपां किसी देश ते नहीं ला सकते। ये बयान पाकिस्तान नूं देना चाहिए सी, पाकिस्तान तो पहलां वो बयान दे रहे हैं। तुहाडी दोस्ती है इमरान खान नाल जी सदके है, पर जदों देश एक पासे हो जाए दोस्ती एक पासे हो जाए तो तुहानू एक चीज़ चुननी पवेगी, जां दोस्ती चुन लो जां देश चुन लो। वैसे जो देशभगत बंदे ने वो एहो जे मौके ते देश चुनते हैं। जैमल सिंह भी अपने परिवारों रिश्तेदारों अपने बच्चों छड के उत्थे साड़ी जिहड़ी राखी लई बंदूकां लैके जा रहे सी ना, वो कोई निजी काम तो नहीं जा रहे सी। जदों साडे जवान जिहड़े ने अपने सुख सहूलतां छड के उत्थे साड़ी राखी करन लई उत्थे बैठे ने, माइनस 50 डिग्री टैंपरेचर सर्दियों च और मैं प्लस 50 डिग्री टैंपरेचर जैसलमेर के टिब्बियां जदों बह के साडी राखी करते हैं, तो असी अपन सुख सहूलत अपन दोस्तियां क्यों नहीं छड सकते। जो देश अगे है तो जो देश का सवाल हो तो सारिया चीज़ा सैकेंडरी, देश के दोस्ती चो सिद्धू साहब एक चुनना। बारह बारह लाख कैप्टन सरकार जो चाहिए जो उन्होंने मैं यही तो कहना कि वह कौन आते हैं अज्जो बयान दे रहे हैं यहोजे मौके से संकट के मौके पर। पहला भी वो किसी होर कांग्रेस पार्टी भी रहे ने, उदो सरकार भी रही उन्हों दी उदो क्यों नहीं उन्होंने मांग की है जी। सो यहोजे इस मौके पर यहोजे जिहड़ी घटिया राजनीति करना ज किसी निजी ज कोई इस तरह के कोई अपने फायदों लिए कोई इस तरह के बयानबाजी करना बहुत ही शर्मनाक है। मैं कहना कि सुखपाल खैरा नवजोत सिद्धू माफ़ी मंगनी चाहिए है फौज तो भी देश तो भी, और इस मामले जिहड़े लोग ने कदे भी उन्होंने साथ नहीं देंगे इस मामले। टेररिज्म का हुण नर्सरी बन गया, मैं लगता दुनिया का टेररिस्ट का हेडक्वार्टर बन गया। हुण उन्हें पूरी दुनिया को इहदे ते एक्शन लेना चाहिए, जिथे भी टेररिज्म फैल रहा भावें अमेरिका च है भावें कितने भी है पाकिस्तान में निकल रहा। तो इसमें मतलब कि आप मैं प्रधानमंत्री जी ने बेनती कराँगा कि स्ट्रॉन्ग एक्शन लीए क्योंकि सबक सिखाने की लड़ है। हम तो आप मानते हैं कि एनडीए की बैठक में भी पाकिस्तान को करारा जवाब देने की बात की जाएगी, प्रधानमंत्री पर प्रेशर बनाया जाएगा? प्रेशर की बात नहीं है, ये सारी यूनैनिमस डिसीजन होनी चाहिए कि वी कॉन्ट एक्सेप्ट एनी मोर। हूँ तो पानी से तो टप जैश मुहम्मद लश्कर तैयबा इमरान खान का गठजोड़ लग रहा है आपको? सारे इकट्ठे है एक दिन जो इमरान खान है गुरु नानक पातशाह की यूनिवर्सिटी बनाने की गल करता, दूजे दिन ही गुरु नानक पातशाह के बच्चे को मारता। आ डबल स्टैंडर्ड पॉलिटिक्स नहीं चलती इतने। सो मैं कहना कि इमरान खान का सारा ही ड्रामा कहते कुछ है करते कुछ, पाकिस्तान करती कुछ है। आ क्लीयर एग्जाम्पल है कि उन्होंने कितना बड़ा अटैक इंडिया पर किया, तो कहीं ना कहीं पीठ में छुरा घोपने का काम किया। पीठ में छुरा की हम वो तो शरीर पीठ की लोड़ ही नहीं, छाती से मार रहे सीधी मार रहे बिल्कुल ही जिस तरह से।